आप देखें इस मजलूम बिल्ली का इन्होंने क्या किया है, हाथ में लेकर कभी कैसे, ये बिल्ली का बच्चा कब चीचड़ा ज़्यादा लग रहा है, ठीक है ना। बिल्ली चीचड़े खाना पसंद ज़रूर करते हैं, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि आप बिल्ली का ही चीचड़ा बना दें। देखें, ये देखें, इन्हें जाने देखें, हिलने दें, प्लीज़ प्लीज़ इन्हें स्पेस दीजिए, प्लीज़ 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 प्लीज़। अब ये देखें, इन्होंने ये गिठान बांधी है, ये रस्सी बांधी हुई है बिल्ली को बांधने के लिए। देखें, तो बिल्ली नहीं बांधेंगे आप, मुँह बांधेंगे इससे। नहीं, आपका मुँह बन सकता है, हमारा नहीं। सॉरी, हम हैं हम। ये देखें, अब ये बिल्ली को मुझे नहीं पता कि जानवरों पे जुल्म करना किस कदर जुल्म करना गुनाह है।